गाइस ना जाने कहां से काली गोरी चुड़ैल आती हैं और यह क्या हुआ, ये तो डी वाली मंदिर में चली गई, लेकिन ये क्या हुआ, ये सारी मंदिर तो आपस में घूमने लगी। अब आप कैसे ढूंढेंगे काली गोरी चुड़ैल वाली मंदिर को, तो ध्यान से देखते रहिए। अगर 0.01 सेकंड के लिए आपका फोकस हटा तो आप ये चैलेंज हार जाएंगे और आपका फोकस बिल्कुल गलत माना जाएगा। जिसने भी सही जवाब दिया समझ लेना उसका फोकस 100% सही काम कर रहा है। तो गाइस अब ये सब मंदिर तो रुक चुकी है, मैं सही जवाब बताऊं इससे पहले जिसे कंफर्म जवाब पता है वह कमेंट करके अपना जवाब बता देंगे। रुक जा बेटा, अभी अगर इस शॉर्ट्स में कोई लड़की डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे प्रभु श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा होगा। तो गाइस आपने काली गोरी चुड़ैल को ढूंढ लिया, वो थी डी वाली मंदिर में।